दोस्तों इस गेम को खेलो और एक केटीएम बाइक का मालिक बन जाओ। दोस्तों इस फुटबॉल को इस दोनों गड्ढों में ऊपर से छोड़कर डालना होता है। जो इस गड्ढे में फुटबॉल को डाल देगा उसे केटीएम बाइक इनाम में दिया जाएगा। यह सुन के पूरे गांव के लोग गेम खेलने आ जाते हैं। तो कौन होगा लकी विनर? यह देखने से पहले दोस्तों आप लड़कियों के लिए तो बहुत लाइक करते हैं। आज देखते हैं हमारी प्यारी माँ के लिए कौन कौन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है। सब लोग इस बारी बारी से इस गड्ढे में फुटबॉल को डालने की कोशिश करते हैं, लेकिन कोई जीत नहीं पाता है। तभी ये लेडीज आती है, ये भी डालने की कोशिश करती है, लेकिन ये भी हार जाती है। तब फाइनली ये लड़की आती है और एक जीत कर केटीएम बाइक का मालिक बन जाती है।